तो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय फर्स्ट ब्लॉग। आई होप आप लोग बढ़िया ही होंगे और आप लोगों के लिए कुछ सरप्राइज भी है। और ये वीडियो थोड़ा क्वालिटी कम होगा, इसलिए टेंशन मत लीजिएगा, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो जो भी ब्लॉग आएगा बढ़िया आएगा और अच्छे क्वालिटी में आएगा और आप लोगों के लिए सरप्राइज है। तो ब्लॉग में बने रहे और सरप्राइज देखकर बताएं कैसा है और कमेंट करके ज़रूर बताएं कैसा सरप्राइज है आप लोगों के लिए। तो सो गाइस, आप लोगों का ये रहा सरप्राइज। और आइए और कैमरा में थोड़ा नज़दीक आ जाइए, आप गाइस लोग को दिखाते हैं कैमरा कैसा है आप लोगों का। यह है कैनन का 200D Mark II। और चलिए इसके ओपनिंग करते हैं और बताते हैं इसमें क्या क्या चीज़ है। और फर्स्ट में ये SD कार्ड का है जो 64 GB का है, और ये ऊपर ही रखा हुआ था। ये लेंस का ना कवर है, वो है लेंस का कवर। और आपको दिखाते हैं। और ये इसका पैकिंग है, और ये इसका कैनन का 200D Mark II का बॉडी जो आप लोगों को दिखा रहे हैं। आई होप आप लोगों को ये पसंद है कैमरा, और बता सकते हैं और कैसा है, और कमेंट में ज़रूर बताना ये कैमरा कैसा है, क्योंकि आप लोगों को क्योंकि हम लोग को पता चले कि कैसा कैमरा लगा। आप लोगों को कमेंट से ही पता चलता है। और ये रहा बॉडी, अब लेंस दिखाते हैं। ये इसका छोटा सा लेंस है जो 18-55 का है, जो कैमरा का साथ ही आता है। और एक और लेंस है, वो भी दिखाते हैं आप लोगों को, और कमेंट में ज़रूर बताना यार कैसा लगा आप लोगों का ये वीडियो और कैमरा। और ये रहा जो लेंस 55-250 है, कैनन का ही है, जो साथ में ही दिया है कंपनी। और ये रहा लेंस 55-250। और हम लोग अभी फिर नेक्स्ट में ब्लॉग में बने रहे, क्योंकि और आगे भी शूट पर चलेंगे तो आप लोगों का और मज़ा आएगा ब्लॉग का। तो क्वालिटी और दिखाते हैं आप लोगों को कैसा है। तो खोल कर दिखा रहे हैं आप लोगों को कैसा क्वालिटी है। और ये पॉइंट वाइट है और ये पॉइंट एक ही जगह मिलाकर ये साथ रहता है, तो अच्छे कॉम्बिनेशन बनता है इसका और दिक्कत नहीं होता है लेंस को लगाने में। और ये हमारा हो गया सेट, और कैमरा को करते हैं ओपन। इसको बड़ा कीजिए। और ये सेफ्टी है जो कैमरा का लेंस का जो प्रोजेक्ट करता है, शायद आप लोगों को अच्छा लगे। और तो सो गाइस, आप लोग ब्लॉग में बने रहे और कैमरा का क्वालिटी आपको दिखाते हैं थोड़ी देर में। दोस्तों लोग चल रहे हैं अभी, फिलहाल में आगे दोस्त दो है, उनको भी मिलते हुए चलेंगे। हेलो गाइज, हम लोग आ गए हैं अपने लोकेशन पर और आपको फ़ोटो क्वालिटी दिखाते हैं कैमरा का कैसा है।
गाइज फ़ोटोशूट हो गया है और आप लोगों को फ़ोटो क्वालिटी दिखाएंगे, ब्लॉग जो आएगा उसमें दिखाएगा। और आप लोग आशा करते हैं कि ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा आप लोगों को, तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट में बताना कैसा लगा ब्लॉग। और जो भी छोटी मोटी गलती हो गई तो कमेंट में बताना, और आप लोगों का प्यार ऐसे ही बना रहे। तो ब्लॉग को एंड करते हैं और नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं।